दिव्या पाटीदार जोशी. आई एम मिसेस इंडिया माई आइडेंटिटी 2018, मिसेस यूरेशिया 2019 एंड आई एम डेलीगेट ऑफ वुमेन ऑफ द यूनिवर्स 2019. सो व्हाट डू यू से अबाउट मी, क्या कहना चाहेंगे आपका ये जो एसके म्यूजिक वर्ल्ड ऑफ कसेंडर से जो एसोसिएशन हुआ है, इस चीज के लिए और कितना एक्साइटेड महसूस कर रहा हूं? आई एम वेरी एक्साइटेड, मुझे बहुत अच्छा लगा. सिंगिंग मेरी हॉबी है, बचपन से मैंने सीखा है. हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में ट्रेनिंग ली है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि सिद्धार्थ काश्यप जो कि जिनका एसके म्यूज़िक वर्क है, उन्होंने मुझे मौका दिया और मेरा पहला कवर सॉन्ग लॉन्च होने जा रहा है और वो भी क्रिसेंटो म्यूज़िक प्लेटफॉर्म पे. सो आई एम सो एक्साइटेड एंड थैंक्स टू क्रिसेंटो म्यूज़िक एंड एसके म्यूज़िक वर्क. Earlier I have done a few concerts, but like professionally video album, this is the first album which is going to launch. So you know, Crescendo being a big brand or SK Music being digital world, it's काफी successful हो रहा है. तो क्या कहना चाहेंगे, कितना ज़्यादा आपके career के हिसाब से turn off point होगा? Yeah, definitely. I think Crescendo will boost up my profile as my first album is releasing by Crescendo. So definitely, it will help. So you have a dual talent of being singer as well as an actress. So कितना ज़्यादा ये helpful आपके लगता है कि future में होने वाला है? Yeah, definitely. आजकल के समय में versatility is like, you know, very helpful for every individual. So singer, actor and model मेरे लिए होना काफी फायदेमंद है. And आपके besides this, are you working on any other projects, any ads or anything you're working on right now? Yeah, I am doing some ads and few projects in the upcoming time that will be open after some time. मैंने गाया है रातों में, जो कि एसके म्यूज़िक वर्क का भी पहला एल्बम था. एंड जब मैंने इस गाने को सुना, द ओरिजिनल सॉन्ग, सो आई रियली फेल सो गुड. एंड आई मतलब उसी वक्त मैंने सोच लिया कि मुझे इसी को अपनी आवाज़ में भी गाना चाहिए. तो आई होप कि सभी को पसंद आएगा. तो सर, रोमांटिक नंबर व्हाट कैन सिचुएशन के साथ सिचुएशन है, सॉरी सिचुएशन क्या है, रोमांटिक है? या इट्स अ रोमांटिक नंबर. And it's very nice melody which is composed by Siddharth Kashyap. And I hope ki ye album sabhi ko pasand aayega. बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ. अपार्ट फ्रॉम द प्लेबैक्स दैट आर डन फॉर फिल्म्स, इंडिपेंडेंट म्यूज़िक मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है. और इट्स अ लॉन्ग टर्म एसोसिएशन विद सुरेश थॉमस क्रिसेंडो म्यूज़िक एंड ऑल्सो एस के म्यूज़िक सिद्धार्थ कश्यप. दे आर बोथ आर माई वेरी गुड फ्रेंड्स एंड आई हैव बीन वर्किंग विद देम सिंस लॉन्ग. मेरा जो एक बहुत फेमस एल्बम था मनवा, जो अभी कुछ साल पहले रिलीज़ हुआ था, उसके अवार्ड्स भी मिले थे, दैट वॉज फ्रॉम क्रिसेंडो. सो ओके, नाउ इट इज अनदर सिंगल दैट इज़ रिलीजिंग. और आपको पता ही है, सिद्धार्थ कश्यप इज़ वेरी फेमस एंड वेरी टैलेंटेड म्यूजिक डायरेक्टर. तो उन्हीं के कॉम्पोजिशंस है जो जो. So what kind of number is this, a romantic number? It is a romantic number, yes. It is a romantic number. Sir, related to the experience, how was the experience of being part of this album as a channel? Oh, it's a fantastic experience and I had a great time dubbing the song and everybody has been very instrumental in putting my voice right, be it Saveri or be it Sandeep, the recordist who really mixed it well. And of course Siddharth, who has his music is the main thing which features here. And had a great time shooting the video also. Mithilesh is the director, Mithilesh Kumar is a fantastic director, he directed it very well. So all over it has been a superb experience. Ek lamha jisme tu tha, ek lamha jisme main thi, wo lamha mere saath baaki hai. Tune jo mujhse baate ki, maine jo tujhse baate ki, un baaton mein shayad koi baat baaki hai. It goes like this. Thanks. Thank you so much. It's
been a wonderful journey associating with SK Music Work and Siddharth Kashyap, because they anyway are very supportive to people around them in whichever best way possible. And the most important and integral part that I feel SK Music is a part of is promoting independent music, which is very, very rare in today's scenario. As we all know, most of the songs are either remixes or recreated. So in this kind of an era, there is somebody who is actually bringing out originals, which I personally admire a lot, because I somehow feel that, you know, old classics should not be retouched and recreated. So I sincerely congratulate Siddharth Kashyap and SK Music Work for doing this commendable work, and they should keep promoting new talent and keep making new music. Talking about your own song, what is the song and what is the situation of the song? Yeah, so I had this great opportunity of doing a second version of their original song, and it was just a very candid idea where we just decided that, you know, there should be an unplugged version of this kind of a song. So this is again composed by Siddharth Kashyap and produced by SK Music Work, and I had a chance to associate with the song and give my voice to it. What kind of number is a romantic number? What kind of situation the song? It's a totally romantic song, and we have shot it at a beautiful beach with some nice, like, you know, couple shots and all. So I loved it. It's a nice romantic song. Ready? उलझी उलझी सी हूँ मैं ख्यालों में गुम दिल हजारों नजर के सवालों में गुम तेरे बिना मैं कुछ नहीं तू है जहाँ Actually, SK Music Works belongs to a very dear friend of mine, Siddharth Kashyap, who is a very talented composer, and I've known him for almost 20 years. In fact, when he just started out, he was very young, and his first album was released by us many years ago. Since then, our association has grown, our friendship has grown. I've worked closely with him on some other projects also, but a few years ago, he launched his own label, SK Music Works, which has been doing extremely well, because he's he's composed very nice songs, he's picturized them with very good high quality music videos. His YouTube channel is doing very well. However, we keep sort of supporting each other, if not with music, maybe with suggestions, that kind of thing. So this particular project that we are doing together, there are cover versions of three of his songs. He has already released them on SK Music Works, but we have picked up three talented singers. One is Madhuri Pandey, Sujata Mazumdar, Divya Patidar Joshi, and we made simple videos which we are releasing on Crescendo. So that association continues, not only on a personal level, but to some extent even on a sort of professional level. Apart from that, this evening we are going to showcase one or two other videos that we have made recently, and a short film, a little psychological thriller that we have produced, because now Crescendo is not only releasing music, but we are moving into film production, web series, short films. So I thought it was a good opportunity for us to, you know, show one of our recent short films. So that's what this evening is about, and I think that's it. And what's the vision for the future, your contribution in the future, and what's the vision from your side? I think, see, the vision is, of course, the music industry has gone through a lot of turns and changes. Many have been very badly affected, and it's taken almost, I think, 10 years for all of us to understand where this music industry is growing. From, you know, an era of cassettes and CDs, then it went into nothing. Now, you know, digital technology is finally bringing in some money for music companies. So I think it's looking very positive again. I think we are all optimistic. So I think we have to reinvent our strategies.
And that's what we're trying to do. We're all learning, okay, what are we going to do with the music business in the future? So I think most music companies are waking up again. I think it's looking nice. It's looking positive. So we also have to, you know, re-strategize. And we are learning as we go along. I can't say we have a fantastic plan ahead of us, but, you know, we are also learning day to day how to tackle the new world. और सिद्धार्थ कश्यप हैं, उन्होंने अपने दम पर अपना एक ब्रांड बहुत बड़ा खड़ा किया है एसके म्यूज़िक. और ये बहुत बड़ी बात होती है कि कोई इंसान किसी भी ब्रांड को शुरुआत से बनाता है, उसके लिए इतने एफर्ट करता है, उसमें टाइम इन्वेस्ट करता है, अपना पैसा इन्वेस्ट करता है, और उसमें उसकी क्रिएटिविटी भी होती है. तो इट्स एक्चुअली बहुत बहुत ही बड़ी बात है. और एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, बहुत फैमिली की तरह लोग हैं, बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं. ऐसा कुछ लगा नहीं कि मतलब कहीं और काम कर रहे हैं, इट्स लाइक फैमिली. तो क्या यूनिकनेस लग रहा है जो जितने भी एल्बम निकाले हैं, एक यूनिकनेस है इस एल्बम, सारे एल्बम? ओह यस यस, एब्सोल्युटली. मतलब मैंने उनके जो वीडियो देखे, मैंने उनको पर्सनली भी बोला सिद्धार्थ भाई को, मतलब जो उनका एक क्रिएटिविटी है वो बहुत ही अलग है, अलग ही सोच है. और उनका सबसे अच्छी बात जो है सिद्धार्थ भाई, कि वो म्यूज़िक से इतने गहरे जुड़े हुए हैं कि पुरानी चीज़ों को भी इतने अच्छे से प्रेजेंट करते हैं जो आजकल मिसिंग है. तो उनकी उनके जहन में, उनकी सोल में म्यूज़िक बहुत अच्छे से जुड़ा हुआ है, विच इज़ बहुत बड़ी बात है. उन्होंने एक लाइव शो भी किया था जिसमें जो 8 म्यूजिशियंस आए थे अलग अलग तरीके के, इट वॉज फैंटेस्टिक. मतलब 1 घंटे का शो हुआ था नॉन स्टॉप, कोई जा भी नहीं पाया था उठकर. तो बहुत बहुत अच्छी बात है. नहीं, मैंने ऑलरेडी पहले काम किया सिद्धार्थ भाई के साथ, तो अभी ये मेरा दूसरा मौका उनके साथ करने का. अब देखिए, बाकी मैं तो एक्टर हूँ, मेरा काम तो अपना काम करना है. मेरे पास ऑफर आएगा एज एन एक्टर, मैं परफॉर्म करूँगा, तो मेरी खुशकिस्मती होगी अगर मुझे दोबारा याद करेंगे तो दैट विल बी वेरी काइंड. ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, क्योंकि हमें चाहिए अच्छे सिंगर्स, हमें चाहिए अच्छा म्यूज़िक, हमें चाहिए अच्छे लिरिक सेलेक्शन होता है अच्छा, और यही वजह है कि इन गानों को लोग पसंद कर रहे हैं. तो बहुत जल्दी आप देखेंगे कि एक ऐसा समय आएगा कि इन्हीं के सब गाने जो हैं वो फिल्मों में आएंगे, लोग उसको सेलेक्ट करेंगे, फिल्मों में उसकी जगह बनेगी, उसको देंगे. तो मुझे बहुत खुशी है, सिद्धार्थ जी बहुत खूबसूरत काम कर रहे हैं. तो डिजिटल प्लेटफॉर्म से जितना ग्रो किया है, मतलब आज के समय पिछले कुछ सालों में, क्या कहना चाहेंगे म्यूजिक वर्ल्ड में, कितना ज़्यादा आप समझते हैं आगे ग्रो करेगा, अभी कितना हेल्प होगा? देखिए, इस बीच क्या हो गया है कि पहले म्यूज़िक आँख बंद करके सुनने वाली चीज़ थी, आज म्यूज़िक आँख खोल के देखने वाली चीज़ है. कि वही म्यूज़िक है लेकिन उसको पिक्चराइज भी ऐसा कर देते हैं कि उसकी एक वैल्यू जो है बढ़ जाती है. तो हमने अपने 40 साल में जो काम किया है वो आँख बंद करके जो म्यूज़िक सुनाया जाता है उस पर किया है, लेकिन आज जो म्यूज़िक आ रहा है उसकी बहुत वाइड रेंज हो गई है. तो वो लोग आँख खोल के देखते हैं उस म्यूज़िक को, उस संगीत को सुनते हैं और देखते हैं. तो ये एक नया डेवलपमेंट है और आगे चल के बहुत बढ़ेगा और ऐसे ही होना चाहिए. देखिए, क्रिसेंडो से मेरा एसोसिएशन करीब करीब 20-22 साल का है. सुरेश जी मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, और एसके म्यूज़िक वर्क्स में जब हमें कुछ गानों के कवर्स करने थे तो हमने सोचा कि इनके साथ में मिलकर के इनके चैनल के ऊपर में रिलीज़ किया जाए. तो उसका फ़ायदा हमें भी, क्रिसेंडो के जो सब्सक्राइबर्स हैं उनका फ़ायदा मिलेगा, हमारी चैनल वालों के लिए भी क्रिसेंडो का जो म्यूज़िक है वो एक्सेसिबल होगा, क्योंकि दोनों गानों के कीवर्ड सेम रहेंगे. और उसका फ़ायदा हम दोनों को तो मिलने के साथ साथ हमारे दोनों कंपनियों के जो आर्टिस्ट हैं उनको कोलैबोरेटिवली चीज़ और रीच मिलेगी. इस उद्देश्य से हमने ये कोलैबोरेशन किया और मुझे लगता है शुरुआत है, हम आके और भी कार्य प्रचंडों के साथ. देखिए, अनूप जी के साथ में कोलैबोरेशन करना वो अपने आप में गर्व की बात है, और वो कोलैबोरेशन नहीं होगा, वो इनका आशीर्वाद होगा. वो जिस दिन भी डिसाइड करेंगे, क्योंकि उनकी व्यस्तता रहती है, हमारे पुराने दोस्त हैं, तो करेंगे कुछ अच्छे. बिल्कुल अच्छे ही करेंगे. तो आगे का प्लान क्या है इसके म्यूजिक वर्क्स में? हम अलग अलग जॉनर, अलग अलग विधाएँ म्यूजिक की, जैसा अनूप जी ने कहा कि ये अब देखने वाली चीज़ें ज़्यादा होगी, तो हम म्यूज़िक के साथ डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स को कोलैबोरेट करके नए जॉनर्स को एक्सप्लोर करेंगे. नए लिरिक राइटर्स, नए म्यूज़िक डायरेक्टर्स. आज
टैलेंट खूब खिल के बिखर रहा है, तो उन सबको चांस देना चाहिए, उनको मौका देना चाहिए। मैं भी अपने कार्यक्रमों में नए जो टैलेंट्स हैं उनको चांस देता हूँ, मेरे साथ गाते हैं और उससे उनकी एक जगह बनती है। तो मुझे बहुत खुशी है कि आज ये मुद्दा यहाँ उठाया गया है और बहुत अच्छा काम किया जा रहा है। मेरी शुभकामनाएं उन सभी म्यूजिशंस के लिए, सिंगर्स के लिए, लिरिक राइटर्स के लिए, म्यूजिक डायरेक्टर्स के लिए हैं जो इनके थ्रू सामने आएंगे। देखिए, क्वालिटी अच्छी होगी तो देर तक टिकेंगे, क्वालिटी साधारण होगी तो कम टिकेंगे। तो कोशिश ये करें कि जो भी कोई काम करे वो बहुत अच्छा करे और अच्छी क्वालिटी प्रेजेंट करे। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट सुरेश जी जिन्होंने मुझे इनवाइट किया है। बहुत अच्छा लगा ये जान के कि भाई इंडिपेंडेंट को प्रमोट कर रहे हैं, सो आई जस्ट वांट टू से ऑल द वेरी बेस्ट फॉर दैट। आई थिंक इट्स अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म बिकॉज आई स्टार्टेड माई करियर विथ म्यूजिक वीडियोज़ ओनली। मैंने म्यूजिक वीडियोज से ही यहाँ तक का जर्नी अभी तक सफ़र किया है और अभी मेरी भी म्यूजिक वीडियोस आने वाली है। इट्स अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म फॉर न्यू आर्टिस्ट एंड इवन फॉर नॉन एक्टर आल्सो। मैं एक्चुअली सब कुछ कर रही हूँ। आई एम डूइंग इंटरनेशनल फिल्म कॉल वो माया एंड आई एम डूइंग वेब सीरीज विद नेटफ्लिक्स एंड आल्सो माय वेब सीरीज लव लाइफ एंड स्क्रू अप सीजन 2 इज कमिंग अप एंड यस आई एम डूइंग एवरीथिंग। थैंक यू सो मच। तारीख में है ना बॉम्बे में या कहीं पे भी देश में इतने ज़्यादा टैलेंटेड लोग हैं, इतने ज़्यादा सिंगर्स हैं, बट व्हाट इज़ लैकिंग इज़ अ प्लेटफॉर्म फॉर एनी टैलेंट। फर्स्टली आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। मैं मुंबई में बहुत नई आई हूँ। आई एम संजना गलरानी। मैंने साउथ इंडिया में कुछ 40 फिल्में की है कन्नड़ा और तेलुगु भाषा में और बॉम्बे में मैं बहुत नई नई आई हूँ। सो आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट एस के म्यूजिक एंड मिस्टर सिद्धार्थ कश्यप फॉर आइडेंटिफाइंग पीपल हु सिंग वेरी वेरी वेल एंड टू गिव देम अ वंडरफुल प्लेटफॉर्म एंड मेक सच एक्सपेंसिव म्यूजिक वीडियोज। इतने खूबसूरत म्यूजिक वीडियोज बनाते हैं और बहुत सारे टैलेंटेड लोगों को एक खूबसूरत प्लेटफॉर्म के साथ साथ एक खूबसूरत ज़िंदगी भी देते हैं क्योंकि उनको एक बहुत बड़ा ब्रेक देते हैं उनके करियर में। सो एस के म्यूज़िक एंड सिद्धार्थ कश्यप जी को मैं कंग्रेचुलेट कहना चाहूँगी और बहुत ही अच्छे गाने बेस्ट सॉन्ग्स एस के म्यूज़िक के चुनकर क्रेसेंडो कंपनी ने आज उनका एक कवर सॉन्ग बनाया है। आज उन्हीं गानों का लॉन्च है एंड दिस इज़ वन ऑफ द वेरी फर्स्ट इवेंट्स आई एम अटेंडिंग इन बॉम्बे। तो मुझे भी बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके। नए लोग हैं, नए चैनल्स हैं, नेशनल चैनल्स हैं, मैं रीजनल से आई हूँ तो बहुत खुशी हो रही है मुझे। और सिद्धार्थ कश्यप जी, आप जितने खूबसूरत आपकी सोच है उतनी ही खूबसूरत आपके गाने हैं एंड आई थिंक यू डूइंग अ ग्रेट जॉब बाय गिविंग पीपल अ प्लेटफॉर्म टू परफॉर्म। आने वाले दिनों में मैं भी उनके गानों में एज अ मॉडल, एज अ टैलेंट, एज अ एक्ट्रेस दिखने वाली हूँ। सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी एसोसिएटेड विद एस के म्यूज़िक, उसी वजह से मैं यहाँ पर आई हूँ। धन्यवाद। एक्टर्स को बहुत सारा मौका मिल रहा है अभी इन टर्म्स ऑफ वेब सीरीज एंड इतने सारे प्लेटफॉर्म्स है जहाँ को चांसेस मिल रहे हैं। आई थिंक म्यूजिक के लिए आई थिंक क्रेसेंडो इज अ ब्रिलियंट वे एंड इट हैज बीन देयर सिंस एजेस। सो आई थिंक इट्स ब्यूटीफुल, इट्स वंडरफुल टू गेट सच काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज। वेल आई एम वेरी ग्रेटफुल। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है इस बात की कि मैं गंदी बात का पार्ट रही, बिकॉज
जिसके बाद मेरी जिंदगी जिस तरह से बदली है उतनी शायद किसी और की नहीं बदल पाई है, एंड आई फील रियली रियली हम्बल एंड ग्रेटफुल फॉर दैट अपॉर्चुनिटी. उसके बाद से मैंने 2 फिल्म कर ली है, 3-4 वेब सीरीज कर लिया है, मैं अपने सिंगिंग करियर को भी आगे लेके जा रही हूँ. सो आई थिंक आई एम वेरी प्राउड, आई एम रियली वेरी प्राउड. See, you know what? जब आपको पता होता है कि आप कहाँ जाने वाले हो तो आप अपने करेंट डिसीजन को इतना जज नहीं करते हो. आप ये नहीं सोचते हो कि आप कम चीज़ों के लिए सेटल कर रहे हो. इवेंचुअली सक्सेस एक प्रोसेस होता है, हर किसी को छोटा शुरुआत करनी होती है, देन दे ग्रो इवेंचुअली. सो आई नो वेयर आई एम हेडेड, मुझे अपना रास्ता पता है, इसलिए मुझे किसी भी चीज़ का या डिससेटिस्फैक्शन या ऐसा फील करना कि मैंने कॉम्प्रोमाइज़ किया लाइफ में ऐसा कोई रोल करके, ऐसा कुछ भी नहीं है. I have been somebody who surrenders, and I surrender to universe, I surrender to Balaji, and see where I am. So I'm very happy. Thank you. Well, हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं. सर आजकल काफ़ी सारी एल्बम आ रही है, बहुत अच्छे मतलब अलग अलग कंपनीज की एल्बम शुरू होती है बनाते हैं, तो मतलब इतना डिफरेंट लगा है, किस तरीके से आपको लगा कि ये एल्बम जिसे जैसे लोगों को पसंद आने वाली है, यानी आपका कुछ एक्सपीरियंस? वेल आई मोस्ट लोगों को बहुत पसंद आए आज कल बड़ी टीम ऑफ द बेस्ट. वेल मैं बोलना चाहूँगी कि प्रसन्न एक ऐसा नाम है जो ऐसा भी नहीं है कि हमने नहीं सुना है. जब हम छोटे थे तो हमने जितना टी सीरीज का नाम सुना था या जितना सोनी म्यूजिक का सुना था उतना ही प्रसन्न का भी था. और फिर अचानक एक ऐसी कंपनी जब डाई डाउन हो जाती है और एक नया वर्ड देती है तो ऑब्वियसली हम बहुत लुक फॉरवर्ड करते हो. एंड आई थिंक इट्स अ ग्रेट बिगिनिंग. 5 वीडियोज लॉन्च हुए और नथिंग कुड हैव बीन बेटर देन दैट. और आपका सवाल कि लोगों को कैसा लगेगा अभी तक आजकल न्यू एज में अगर अभी शॉर्ट मूवी भी हमने देखी है तो क्या लगा, मतलब उसी को आजकल बहुत सारी शॉर्ट मूवीज भी बन रही है वेब सीरीज, तो एक छोटा सा उनका देखने के बाद क्या लगा आपको उसको, एकदम एक अलग सस्पेंस था? अच्छा आपका भी प्रोजेक्ट? हाँ वेल देखिए टी वी की बातें चल रही है, जब वो होगा आप लोगों तक वो बात थैंक यू सो मच. सिद्धार्थ सर सबसे मेरे आइडियल फ्रेंड्स जो जिनके जिन्होंने मुझे इतना बड़ा चांस दिया, जिनके बिहार पे ये तीनों सॉन्ग मैंने डायरेक्ट किया, जिन्होंने आज मैं लास्ट 3 ईयर्स से सबके साथ काम कर रहा हूँ. और मैं एज अ कंपनी के लिए एज एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर एज असिस्टेंट प्रोड्यूसर वर्क किया, और साथ में जब उन्होंने कवर सॉन्ग का प्लान किया तो सर ने मुझे बोला उन्होंने कि आप तो फिर मैंने ये डायरेक्ट किया और बहुत कम समय में और बहुत मिनिमल बजट में जो बेस्ट पॉसिबल था जो कि प्रोवाइड किया गया, उसमें हमने ट्राई किया और कोशिश की कि तीनों वीडियो एक दूसरे से अलग दिखे, जो शायद आप लोगों को आज दिखा हो. सर के सर आज जो भी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ सिद्धार्थ सर की वजह से, सिद्धार्थ सर की वजह से आज मैं यहाँ हूँ. सर आज एल्बम इतनी सारी आती है, बहुत सारी एल्बम्स आती है आपकी भी, तो आपको एक्चुअली ये क्या लगता है कि लोग कितना पसंद करेंगे? हमने तो ट्राई किया है, लोगों को पसंद आना चाहिए, क्योंकि बाकी कवर वीडियोज आप देखेंगे तो आप आपको लगेगा कि इसमें कुछ ओरिजिनल काइंड ऑफ ओरिजिनल वीडियो है, ना कि कवर वीडियो. और ऑफकोर्स कवर वीडियो है, लेकिन हमने जो ट्रेड किया है वो कोशिश करी है कि ओरिजिनल सर ऑडियंस को क्या बोलना चाहेंगे अपने प्रोजेक्ट के? ऑडियंस को बहुत बहुत धन्यवाद, और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो आपको हमारा ये वीडियो पसंद आएगा, और हम ऐसे ही सर के साथ में
और भी वीडियोज़ करते रहेंगे और अपने कोशिश में रहेगा कि क्या बेस्ट हो सकता है और या फिर कोई भी आप लोगों को लगे कि कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट होना चाहिए तो वो आप YouTube पे टेस्ट करें और नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि हम सिद्धार्थ सर के लिए लास्ट में क्या देना सिद्धार्थ सर मेरे लिए गॉड है। आज मैं यहाँ पर जो भी कुछ बॉम्बे के अंदर करा हूँ वो सिर्फ सर के बदल मैंने स्टार्ट किया था सर के साथ और आज स्टार्ट से लेकर के यहाँ तक पहुँचाया है वो सिर्फ सर ने पहुँचाया है। आज मैंने इस वीडियो मैंने डायरेक्ट की, इसके अलावा अभी मैं एक वेब सीरीज प्रोड्यूस कर रहा हूँ वो भी सर का उसमें बहुत बड़ा योगदान है। सर के आशीर्वाद से ही मैं वो भी कर रहा हूँ। ओके सर, थैंक यू। वंडरफुल इवनिंग एज यूजुअल। सुरेश इज डन अ ग्रेट जॉब। क्रिसेंडो इज ऑलवेज प्रमोटिंग न्यू टैलेंट एंड आई विश हिम ऑल द बेस्ट। थैंक यू सर। Said it all, we love promoting new artists, new singers. This was yet another opportunity for us to do something. And it's a great evening. We had a wonderful time. Thank you. Sir, आजकल जैसे बहुत सारी एल्बम आ रही हैं बहुत अच्छे से, तो मतलब क्या एक्सपेक्टेशन है कि आज जो हमने एल्बम देखी है जैसे लोग तो कितना मतलब पसंद आने वाली है या किस तरीके से लोग इसको पसंद करेंगे? पीपल लाइक, जो लोग को पसंद आने वाला है हम कभी बोल नहीं सकते, उसका कोई फॉर्मूला नहीं है। हमारा सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कीप मेकिंग नाइस न्यू सॉन्ग्स, न्यू वीडियोज, जिसमें से पब्लिक में लाइक सम, दे मे नॉट लाइक सम, वी पुट आवर हार्ट एंड सोल इनटू व्हाटएवर वी डू। आई पर्सनली मैं ये सोचता हूँ कि सुरेश इज प्रमोटिंग न्यू टैलेंट और जितने टैलेंटेड बंदे हमको ला रहा है एंड आई नो सम ग्रेट आर्टिस्ट विल आल्सो बी प्रोड्यूस विद द न्यू वंस। थैंक यू एंड वी विश क्रिसेंडो ऑल द बेस्ट। Now being absent in Bollywood and even in the pop space, आज आप pop का अर्जुन कानूनगो का गाना सुनेंगे, अरिजीत पे गाना सुनेंगे, there is no difference in the sound, there is no difference in the approach, there is no difference, मतलब उसमें वो नहीं। इवन एक स्टेज ऐसी आ चुकी है कि पीपल वॉन्ट टू एक्सपेरिमेंट कि हम भजन को, चौकी को, कव्वाली को, गजल को, सभी चीज़ को उसी फ्यूजन स्पेस के अंदर में एक्सप्लोर करें। तो मेरा ये मानना था कि मोर एंड मोर लाइव म्यूजिक को एक्सप्लोर करने की मेहनत की जाए तो उससे दो फायदे होते हैं। एक तो जो ये विधा है म्यूजिक की वो और बढ़ती है और जो हमारी आने वाली जनरेशन है दे इंटेंड टू लर्न इंस्ट्रूमेंट रादर देन जस्ट लर्निंग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। अभी म्यूजिक हैज़ बिकम एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, जैसे आप गेम खेलते हो वैसे आप म्यूजिक बना रहे हो। सो विच आई फील के वो इट शुड बी अ सेकेंड स्टेज, पर पहले तो हमें मेहनत कर करके कुछ ना कुछ इंस्ट्रूमेंट सीखना बहुत ज़रूरी है। और एस के म्यूजिक वर्क्स में वी ट्राई एंड प्रमोट दोज पीपल, दोज आर्टिस्ट हु आर फर्स्ट थिंग विच वी सी इज कि वो म्यूजिशियन हो। एंड इसीलिए हमने हमारे गानों के जिन लोग कवर्स के इंटरेस्टेड थे, सो आई एम वेरी फॉर्चुनेट के इन तीन लोगों ने जब हमने सोचा कि हम उन्हें सपोर्ट करेंगे, सो दे आर माय डियर फ्रेंड आल्सो, माधुरी जी हैं, सुजाता जी हैं, दिव्या जी हैं, दे आर फेबुलस वॉइसेस। वो लोग अपने अपने जगह पे अपना काम कर रहे हैं बट दे वॉन्टेड टू सिंग माई सॉन्ग्स, सो आई थॉट कि नहीं ठीक है हम उनके कवर्स आप लोग बनाइए, हम लोग आपको सपोर्ट करते हैं विद एस के म्यूजिक वर्क्स एंड वी विल हैव इट रिलीज्ड विद इन आर चैनल और मे बी विद क्रिसेंडो। हमारे में वी ओनली डू ओरिजिनल्स एंड कवर के लिए देन सुरेश वॉज वेरी मच एक्साइटेड कि हमें साथ में करना है एंड आई एंड सुरेश शेयर अ वेरी लॉन्ग रिलेशनशिप। तो इसमें जो आजकल डिजिटल म्यूजिक में प्रॉब्लम होता है राइट्स का इश्यूज वो सारे नहीं थे क्योंकि एक ट्रस्ट लेवल बना हुआ था हमारे बीच में एंड आई एम वेरी हैप्पी कि वी आर लॉन्चिंग देम। और उसमें भी लॉन्च करने की सबसे बड़ी उपलब्धि यह है कि वी हैव अनूप जी हियर स्टैंडिंग हियर हु इज़ अ स्टॉलवर्ट आर्टिस्ट, मतलब उन्हें किसी भी स्पेस में अनूप जी ने जब एक्सप्लोर किया हुआ होगा तो उसमें उन्होंने एक्सीलेंस होकर के नंबर वन पे ही रहे, नंबर टू पर नहीं पहुंचे। तो वो आज हमारे बीच में है नारायण अग्रवाल जी, जो कि उनका भी मेरा रिश्ता करीब 10 से 12 साल का है और जो इन्होंने जितना काम इंडियन म्यूजिक के लिए, क्लासिकल म्यूजिक के लिए
भारत में किया है, और वैसे उस विधा में काम करने वाले तो बहुत लोग हैं, आर्टिस्ट लोग करते ही हैं, लेकिन उनको बाहर एक एक होता है, एक आर्टिस्ट होता है कलाकार, और एक होता है उसके साथ में जो उनको मंच देना, उनको प्रमोट करना। तो मुझे लगता है कि जितना काम नारायण अग्रवाल जी ने भारतीय हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के लिए किया है, तो शायद ही देश में एक दो गिने चुने लोग होंगे, और आज बहुत खुशकिस्मती है कि नारायण अग्रवाल जी भी हमारे साथ में। एंड आई थैंक ऑल ऑफ यू, आप लोग हमारे इनविटेशन पर यहाँ पर आए, यू आर बीइंग पार्ट ऑफ दिस इवेंट, एंड व्हाट आई वुड सजेस्ट इज वी शुड जस्ट थिंक एंड प्रमोट एज मच एज वी कैन प्रमोट इंडिपेंडेंट म्यूजिक, और हम म्यूजिक को प्रमोट करें, उसे बॉलीवुड इंडिपेंडेंट पॉप इन सब चीज़ों से दूर निकाल करके ये कहें जो अच्छा लगा है वो गाना, जो हमें जम रहा है तो हम गाने को गाने के दृष्टि से देखें, ना कि उसके ऊपर में यह सोचें कि इस ये किस पर फिल्म आया हुआ है, ये किस फिल्म का आया हुआ है, या ये किसका लिखा हुआ है, या ये किसने कंपोज किया है, या ये किसने गाया हुआ है। इन सब को छोड़ कर के पहले आप गाने को एंजॉय करना सीखें। आप जब गाना एंजॉय करने लगेंगे तो अपने आप कल उठ करके नए नए बच्चों में से कोई अनूप चलोटा फिर से बनेगा, कोई किशोर कुमार वापस बनेगा, कोई मोहम्मद रफी फिर से बनेगा। थैंक यू। नमस्कार, गुड इवनिंग। आज इतनी खुशी हो रही है कि दो इंसान हमारे बीच में ऐसे हैं जिनके कारण मैं हूँ, श्री अनूप जलोटा जी जिन्होंने मुझे बॉम्बे बुलाया, मुंबई बुलाया, और पहला भजन जब भजन संध्या इनकी रिलीज़ हुई थी लाइव रिकॉर्डिंग के साथ, हमने ही रिलीज़ करी थी इस्कॉन में, उसके बाद भजन यात्रा में पहला भजन, और एक विश्वास के साथ हमें बुला लिया था जब आप यहाँ आएंगे तभी सब कुछ होगा, और पहला भजन गाया तो भजन के संसार में मेरा कोई अस्तित्व तो बन पाया छोटा सा, और मैं जीवन का पूरा आनंद श्री अनूप जलोटा जी के आशीर्वाद शुभकामनाएं साथ से ले रहा हूँ। और इसके साथ ही श्री सुरेश थॉमस जिनसे अचानक ही मुलाकात हो गई, शायद अनिल जी ने मुलाकात कराई जिस समय ये अमेरिका में थे, ये मैग्ना साउंड से निकले थे और मुझे म्यूजिक कंपनी शुरू करनी थी क्योंकि सब जगह में ठोकर खा चुका था अपने प्रोडक्ट को रिलीज करने के लिए। पंडित भीमसेन जोशी जी का भारत तक पंडित भीमसेन जोशी जी का गायन था, मेरा काव्य था, और श्रीनिवास खले जिन्होंने राम श्याम गुणगान, जिन्होंने शर्मा जी पंडित नरेश शर्मा जी का काव्य था, इसलिए मेरा काव्य था। और हम दोनों पहली बार मिले और क्रेस्टेंडो और एनए क्लासिकल का पहला कैसेट निकला, और सुरेश जी ने हमें खबर दी कि लिमिटेड नोट में डिमांड हो गई, नारायण जी बिया सक्सेसफुल। तो हम लोगों का साथ कब से है, पहले दिन से है, पहली रात से है, हम लोगों ने सुख दुख देखा, और दोनों ही इंसान, हम अपनी जो पांच उंगलियां हैं दिल से कह रहा हूँ, दोनों ही इंसान को मैं सर्वश्रेष्ठ इंसान के रूप में मानता हूँ। दोनों का व्यक्तित्व इतना सुंदर है, स्वभाव सुंदर है, चरित्र सुंदर है, विश्वास आस्था कि हम दोनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं करते हैं, और अनूप जी को तो एक आदर्श के रूप में मैं मानता रहा हूँ। और जहाँ तक सिद्धार्थ कश्यप जी के साथ हमारा 12 साल नहीं करीब करीब 20 साल का संबंध हो रहा है, और हम लोगों ने कोशिश किया था एक अच्छा प्रोडक्ट देश को देने को, परंतु वो इतना महंगा बना होता जा रहा था कि वो काम वहाँ पर रह गया। तो अब इस जनरा में जो आज समय हो रहा है, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आशीर्वाद सबको, और मैं सुरेश जी को विशेष रूप से धन्यवाद दूंगा कि मुझे इतना बोलने का मौका दिया, मुझे इतना सम्मान दिया, धन्यवाद। मैं अक्सर अपने कार्यक्रमों में, कॉन्सर्ट्स में एक आध जोक सुनाया करता हूँ, तो आज मैं आपको बहुत छोटा सा एक जोक सुना रहा हूँ कि एक शरीफ आदमी था, वो बिग बॉस में चले गए, इसके आगे आप लोग कहानी बना। नारायण अग्रवाल जी ने बहुत अच्छी बात कही कि इलाहाबाद से लोग मुंबई आए, मैंने इनको बुला लिया। तो दरअसल क्या हुआ था कि इलाहाबाद से मुझे हजारों लोगों ने कहा कि ये बहुत परेशान कर रहे हैं, इनको मुंबई बुला लिया। तो इलाहाबाद वालों को जरा रिलैक्स करने के लिए मैंने इनको मुंबई बुला लिया, तब से मुंबई में सेटल। मैंने जो पहली रिकॉर्डिंग की थी
उन दिनों एक ही कंपनी थी HMV, और मैंने 50 साल पहले फर्स्ट रिकॉर्डिंग की थी। तब मैं 16 साल का था, अभी भी 16 साल का हूँ, तब मैं 16 साल का था, और अब मैं एक एंटीक सिंगर हूँ। जो आदमी 50 साल से गा रहा हो वो एंटीक म्यूजिशियन हो जाता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि संगीत एक ऐसी चीज़ है कि इसको गाते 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 काम करते करते लोग सीनियर कहने लगते हैं, ये हमारे सीनियर हो गए। ये सीनियर वर्ड में एक बड़ी विशेष चीज़ छुपी हुई है। सीनियर का मतलब है कि जिसने इतने साल काम किए हैं उसको आप नज़दीक से देखिए, सीनियर कि उन्होंने इतने साल काम करके अपने को कैसे एस्टेब्लिश रखा। तो सीनियर ऐसे नाम नहीं दे दिए, नहीं तो गुंडी मुंडी मुँह भी रख देते सर सकते थे। सीनियर का मतलब है कि उनको आप नज़दीक से देखना शुरू करिए कि उन्होंने इतने साल काम करने के बाद भी अपनी जगह कैसे बनाई। मैं आज अभी मैंने बताया कि I'm 66 years old, और मैंने 66 सिंगर्स देखे हैं आए गए अपने साथ, आए गए, दो चार गाने गाए, गायब हो गए, किसी ने कोई गाना गाया, किसी ने कोई गाना गाया। ऐसा क्यों? वो इसलिए कि हमारे देश की जो पारंपरिक संगीत की विधा है शास्त्रीय संगीत, अगर वो कोई नहीं सीखेगा तो देर तक नहीं टिक पाएगा, वो दो चार साल का रहेगा चला जाएगा। तो इसीलिए सीनियर उसी को कहा जाता है जिसको आप नज़दीक से देखें और उसको स्टडी करें कि ये क्या वजह है कि ये सीनियर हुआ। तो मैं आज के जो यंग सिंगर्स हैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि आप सब कुछ गाइए, तो ज़रूरी नहीं कि आप क्लासिकल गाइए, ज़रूरी बिल्कुल नहीं है कि गज़ल गाइए, ज़रूरी बिल्कुल नहीं है कि भजन गाइए। आप वही गाइए जो आपका मन कहता है, लेकिन उसकी फाउंडेशन ज़रा अच्छी कर लीजिए, उसकी तैयारी अच्छी कर लीजिए, मटेरियल अच्छा तैयार कर लीजिए। आप अपने को एक ऐसा मटेरियल बना लीजिए कि उस मटेरियल से जो भी गाया जाए वो अच्छा लगे। अगर मटेरियल आपका अच्छा है तो आप उसमें जीन्स भी बना लीजिए, उसमें आप शर्ट बना लीजिए, उसमें पैंट बना लीजिए। मटेरियल अच्छा नहीं है तो कुछ भी बनाइए, फट जाएगा दो दिन। इसलिए अपनी तैयारी करिए, और वो तैयारी सिर्फ क्लासिकल म्यूजिक सीख के ही हमारे देश में हो सकती है, ये मैं हमेशा कहता रहा हूँ और आज भी कह रहा हूँ। शुक्रिया। Suresh has always been wonderful, and on top of it, Anuji gracing the occasion. He has always been supportive. We have done some work together, and he's always, always encouraged me towards new talent as well. So I sincerely thank all of you, and just need your blessings and best wishes. Thank you. So, congratulations to the entire team. Today we don't have our music programmer Prashant with us. He is on tour. And ये गाना जो mix किया है और इसे SK Music Works Studio में mix किया गया by our recordist Sandeep Vishwa. So please join us. Hey Sandeep, boom boom. Music company, now we can't miss musicians. And absolutely. Look at that. Please say a few words.
words. Well, I can't recognize myself in this. Is it me? I think Madhuri has ditto. I'll ditto everything that Madhuri said for Siddharth, Suresh, SK Music Works, and Crescendo. It has been a long-term association and friendship with both of them. And of course, Anoop ji, who has been a source of motivation since a long time. And I've been really fortunate to have done quite a few shows with him. I've been very lucky that he called me for his shows. Thank you, sir, for gracing the occasion and being here. And of course, I should talk about Manwa, my last album from Crescendo, which did very well, and it won 2 awards, Artist Allowed Awards, and I wouldn't forget that, of course. And I truly love Siddharth's music. Thank you so much for making me a part of this. And thank you, Shaveri, for making me dub the song so well. Thank you so much. Thank you, Mithilesh, for being such a fantastic director. Thank you, Ram, for being such a fantastic co-actor. I mean, he is only the hero, Anto, I say. Char chand laga diya. Ram, video pe the to char chand lag gaya. Thank you, Ram, for being there. And last but not the least, everybody, thanks for the good wishes. Thank you so much. यस सर, जो सुरेश सर ने मुझे मौका दिया है रिलीज करने के लिए, दिस इज़ अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म. थैंक यू सो मच. एंड सर, बचपन से आपको देखा है मैंने टीवी पे, और आज यहाँ पे आपके साथ ये स्टेज शेयर करने का मौका मिला, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. थैंक यू सो मच. मैं भी क्लासिकल ट्रेंड सिंगर हूँ, बचपन में सीखा था, और आई होप कि ये जर्नी मेरी आगे अच्छी रहेगी. थैंक यू सो मच. दिव्या का एक दो चीज़ें मैं बता देता हूँ. पहला तो मेरे क्लासमेट की भांजी है, दूसरा मेरे गांव से है, मैं रतलाम से हूँ वहाँ से है, और वहाँ से इसने बहुत अचीव किया है. एक ब्यूटी पेजेंट के अंदर में टाइटल होल्डर है, और ब्यूटी पेजेंट में टाइटल होल्डर होने के बाद में हमारे यहाँ की बहुत अच्छी जो यंग ब्रीड है उनके अंदर में बहुत मोटिवेशनल सोशल वर्कर है. हमारा फाउंडेशन, जो मेरे फादर वहाँ के विधायक हैं, और हमारा जो एक फाउंडेशन है चैतन्य कश्यप फाउंडेशन, उसमें हम माल न्यूट्रिशन से जो लड़ाई कर रहे हैं उसकी एक ब्रांड एम्बेसडर है, और ये एक एक आंगनबाड़ी में जा करके काम करती है. तो गाने के साथ साथ सोशल इंक्लिनेशन होना और पर्सनैलिटी से उन चीज़ों को करना कि अपने और हुनर से किस प्रकार से हम वो डिफरेंस को ला सकते हैं. तो जब इसकी इच्छा थी कि मुझे से गाना गाना है, तो मैंने शुरुआत करो, अभी तुम्हें बहुत सीखना है, बहुत आगे बढ़ने के लिए शुरुआत, पर ये बहुत अच्छी शुरुआत इसने यहाँ पर की है.